नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल शिखर आयुर्वेद में। दोस्तों, अगर आपको छाती में बलगम जमने की समस्या हो या बार बार खांसी आती हो या गले में आपकी खराश रहती हो, तो इसके कारण आपको खांसी की समस्या बनी रहती है, तो मैं आज आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा बताने जा रहा हूँ, जो कि आपकी सारी परेशानियों को जड़ से ख़त्म कर देगा। दोस्तों, इसमें आपको अदरक ले लेना है और आपको इसको जो है छील लेना है। इसको आप अच्छी तरीके से छील लें। अच्छी तरीके से छीलने के बाद इसको आप जो है छोटे छोटे इसके टुकड़े बना लें। छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे तो आपको जो है पीसने में इसको आसानी होगी। देखो, मैं यहाँ पे छोटे छोटे इसके टुकड़े कर रहा हूँ। फिर इनके सारे टुकड़ों को किसी भी चीज़ में डाल के इसको पीस लेते हैं। ये टुकड़े ना करें तो इसको जो है आप घिसने वाले किसी आइटम पे इसको घिस के या मिक्सी में डाल के इसको पीस लेंगे। पीसने के बाद जो है इसका हमको जूस निकाल लेना है। देखो, हमारे यहाँ पे ये कट के तैयार हो गई है। अब हम इसको पीसने जा रहे हैं। अच्छी तरीके से पीस लेना है। आप जितने अच्छी तरीके से इसको पीसेंगे, जितना बढ़िया आप इसको पीस लेंगे, उतना ही ज़्यादा इसमें रस निकलेगा। देखो, मैं यहाँ पे कूट रहा हूँ, इसको जो है पीस रहा हूँ। दोस्तों, थोड़ी मेहनत लगेगी इसमें पीसने में। देखो, अभी ये बारीक हो रहा है पीछे। जब ये पीस के तैयार हो जाए तो इसको किसी साफ सूती कपड़े में डाल के इसको जो है हमको इसका जूस निकाल लेना है। देखो, यहाँ पे मैंने एक सफ़ेद कपड़ा लिया है जो कि साफ है। और फिर इसको क्या करें, आप जो है अच्छी तरीके से दबा के इसका जूस निकाल लें। दोस्तों, इसको हमको सारे जूस निकाल लेना है। इसमें ताकत लगा के आपको दबाना है, तभी निकलेगा। देखो, लगभग 3 से 4 चम्मच ये हमारा तैयार है। अब आपको इसमें एक चीज़ और मिलानी है, जो मैं अभी आपको बताऊंगा। इसमें आपको देसी गुड़ मिलानी है। अगर आपके पास पुरानी हो तो ज़्यादा बढ़िया है, ना हो तो आप इसी से भी काम चला सकते हैं। एक बात का इसमें ध्यान रखना है, जो डायबिटीज़ के पेशेंट हों उनको गुड़ की मात्रा कम लेनी है। गुड़ वैसे नुकसान नहीं करती, लेकिन जो है इसकी मात्रा कम ही लें तो ज़्यादा बढ़िया है। इसको आपको अच्छी तरीके से पीस लेना है, मिक्स कर लेना है। उसमें थोड़ा समय लगेगा। अगर पुरानी राब हो तो बहुत बढ़िया जो है वो आसानी से मिक्स हो जाती है। दोस्तों, इसका उपयोग आप सुबह के समय खाली पेट करें तो ज़्यादा बढ़िया है, आपको जल्दी फ़ायदा देगा। दोस्तों, इसकी मात्रा बच्चों को आपको 1 चम्मच देना है और बड़ों को 2 चम्मच देना है। जब आपको दवाई पीनी हो, गुड़ को तभी मिक्स करें, वरना आप जिंजर का जूस निकाल कर रख लें और इसमें गुड़ ना मिलाएं। और जूस भी इसका जो है 2 से 3 दिन से ज़्यादा ना रखें। वैसे हमारा तो यही मानना है कि आप उसको जो है तुरंत ताज़ी घिस के उसको जूस निकालें और उसमें थोड़ी गुड़ मिला के आप उसका उपयोग कीजिए। आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा।
वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और आपको मिलते हैं नए वीडियो में।